जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम लोग क्लास 9 फिजिक्स साउंड चैप्टर से रिलेटेड कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQ क्वेश्चंस एक क्विज की फॉर्म में करने जा रहे हैं। और हाँ दोस्तों, ये इस क्विज का पार्ट 1 वीडियो है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्विज को स्टार्ट करते हैं। सो हियर इज द क्वेश्चन नंबर 1 ऑन योर स्क्रीन। Dash is the form of energy that produces sensation of hearing in our ears, and are options A wave, B sound, C frequency and D none of them। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप लोग अपना आंसर हमें कमेंट कर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर नहीं मालूम है तो आप लोगों को इस क्वेश्चन को करने के लिए 10 सेकेंड का टाइम मिलेगा। एंड वो 10 सेकेंड टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is option B sound, because sound is the form of energy that produces sensation of hearing in our ears। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट यानी कि द सेकेंड क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द सेकेंड क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। Dash is the number of vibrations made by a vibrating object per unit time, and are options A wave, B sound, C frequency and D none of them। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is option C frequency. So the number of vibrations made by a vibrating object per unit time is called frequency। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द थर्ड क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। The distance traveled by a sound in unit time is called, and are options A speed, B sound, C frequency and D none of them। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is option A speed, because the distance traveled by a sound in unit time is called speed। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट एंड द फोर्थ क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द फोर्थ क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। Sounds wave are, and are options A longitudinal, B transverse, C partially longitudinal and partially transverse and D none of these। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is option A longitudinal। So sound wave are longitudinal। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने फिफ्थ क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द फिफ्थ क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। Which of the following is a transverse wave? And are options A horn, B sound of table, C लाइट एंड डी साउंड ऑफ वुड। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड टाइम इज स्टार्ट नाउ।
Time's up friends. So the correct answer of this question is ऑप्शन बी साउंड ऑफ टेबल। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने सिक्स्थ क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द सिक्स्थ क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। A sound wave travels from east to west. In which direction do the particles of air move? And options A east to west, B north to south, C up and down, and D none of these. तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is ऑप्शन ए ईस्ट टू वेस्ट। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट यानी कि द सेवेंथ क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द सेवेंथ क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज कॉमन इन बोथ साउंड एंड लाइट वेव्स? एंड ऑप्शंस ए हैव सिमिलर वेवलेंथ, बी obey the law of reflection, C travel as longitudinal wave, and D travel through vacuum। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is ऑप्शन बी obey the law of reflection। तो अब चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने 8th क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द 8th क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। इन विच मीडियम साउंड ट्रेवल्स फास्टर? एंड ऑप्शंस ए सॉलिड, बी लिक्विड, सी गैस, एंड डी नन ऑफ दिस। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड थिंकिंग टाइम इज स्टार्ट नाउ। टाइम्स अप फ्रेंड्स। सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन ए सॉलिड। सो साउंड ट्रेवल्स फास्टर इन सॉलिड। तो अब चलिए फ्रेंड्स, हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट यानी कि द 9th क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द 9th क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ साउंड इन वाटर एट रूम टेम्परेचर? एंड ऑप्शंस ए 1500 मीटर पर सेकेंड, बी 330 मीटर पर सेकेंड, सी 1500 किलोमीटर पर सेकेंड, एंड डी 330 किलोमीटर पर सेकेंड। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड थिंकिंग टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is option A 1500 meter per second। So the velocity of sound in water at room temperature is 1500 meter per second। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने 10th क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द 10th क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। What is the velocity of sound in vacuum is? And options A 332 meter per second, B 330 meter per second, C 288 मीटर पर सेकेंड, एंड डी 0। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। एंड योर 10 सेकेंड थिंकिंग द आंसर टाइम इज स्टार्ट नाउ। Time's up friends. So the correct answer of this question is option D 0।
सो द वेलोसिटी ऑफ साउंड इन वैक्यूम इज 0। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने लास्ट एंड द बोनस क्वेश्चन की ओर। सो हियर इज द बोनस क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। What is the velocity of sound in solid? And options A 332 meter per second, B 330 meter per second, C 288 meter per second and D 5000 meter per second। तो दोस्तों, अगर आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम है तो आप लोग अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है ये बोनस क्वेश्चन है, तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर हमारे नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को यह वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि आगे भी आपको ऐसी ही वीडियो मिलती रहे। सारी क्विज की प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना ना भूलें।